जंगल में एक खरगोश खेलते खेलते जाल में फंस गया। वह बहुत डर गया और जोर जोर से रोने लगा। पास ही बैठी एक चिड़िया ने देखा और सोचा, मुझे इसकी मदद करनी चाहिए। वो फटाफट आई और अपनी छोटी चोंच से जाल काटने लगी। थोड़ी देर बाद जाल खुल गया और खरगोश आजाद हो गया। खरगोश ने खुशी से कहा, धन्यवाद प्यारी चिड़िया, तुम मेरी सच्ची दोस्त हो। चिड़िया बोली, दोस्त, मुसीबत में मदद करना ही सच्ची दोस्ती है।